Now, let us discuss the screen components of Tally.erp9. So, what is ERP? Enterprise Resource for E and R. On program, E for program. On loading Tally, the gateway of Tally screen will automatically appear. The moment you click the Tally icon, the gateway of Tally will occur. This screen contains seven major areas. This screen contains seven major areas. So, what are those seven major areas? Let us discuss. So, very first area is title bar, which is also known as product information. So, first one is title bar or product information. Second one is horizontal button. Third one, the current status to know the current data or the current information or current status. Fourth one, Tally menu. Fourth one, the Tally menu. So, how many components are there? There are seven major areas. Out of the seven major areas, we have discussed four in just summarized way. Now, let us see the next three. So, three are, the fifth one is vertical button bar. Fifth one is the vertical button bar. Sixth one, Tally calculator. And the seventh one is the current status bar. So, which you can see from this, the pic which we have loaded here from the directly from the notes. So, these are the screen components of Tally. First one is, let us discuss in detail. So, first one is the title bar or product information bar. So, what is the title bar? This displays the title bar. The title bar displays. Let me zoom in. The title bar displays the details to the nature of the software. Now we have ERP9, Enterprise Resource Program 9. This is the version number. This is the version number. Copyright notice, Tally logo, user verification, user serial number, minimize button, maximize button, and close button. So, what does the title bar or product information button consist of? The option consists of name of the software, that is ERP Tally, that is Tally.erp. So, you have version number that we are using, the latest one is 9. Copyright notice, Tally logo, user verification, user serial number, minimize button, maximize button, and the close button. Let us go for the second one. Our first one is your, the first one was title bar. The second one which we are going to discuss is the horizontal button bar. So, horizontal button bar mein kya kya hai? There are majorly, these are the hotkeys. These are the shortcuts. There are two set of buttons with hotkey for. So, those set rahe the, hotkey is nothing but the shortcut button. In computer language, we call it as hotkey. Which you can set. Agar aapko for your facility, आप set कर ले सकते हो. What are the different hotkeys? So, पहला set देखेंगे. Let us see the first step. So, what is the first step? One is the report management. Two sets. इसमें से पहला step है report management. So, report management क्या क्या आता? First, you have print. So, print a report. Second, if the printer is available, then you can print it. Then you have export. Export माने, अगर आपको, you have to export, you have to take a backup. तो आप क्या करते? Export कर देते in a very specified format. Now the Tally इसमें आपको whenever you do the calculations, जो भी आप calculations कर रहे आपको अगर PDF file में होना है तो you can export in a that PDF file format so that you can take the print afterwards. Or you can या आप दूसरे को किसी भिजा रहे तो अगर आपको data change नहीं होना है तो आप PDF में भिजा दो. All the settings will be intact and the quality will also be there. और क्या है email. तो ईमेल है रिपोर्ट या तो एक्सपोर्ट करो या तो ईमेल करो. ठीक है. देन यू हैव सेकंड वन इज द लैंग्वेज. सेकंड वन इज द लैंग्वेज बटन. नाउ दिस इज द बिगेस्ट एडवांटेज ऑफ हैविंग अ एंड द लास्ट वन इज द लास्ट. आफ्टर दिस यू हैव ईमेल. आफ्टर ईमेल यू हैव अपलोड. अगर आपको
if you want to upload your data on any website to as a project report, आप automatically upload कर सकते on a website. You just need to know the website address. Second one is the language. Language माने the जो जो the biggest advantage is that this language comes with a रीजनल लैंग्वेज सेटअप. अगर आपको तेलुगु में होना है, अगर आपको उर्दू में होना है, अगर आपको हिंदी में होना है, अगर सामने वाला द पर्सन टू होम जो आप जिसको भेजा रहे यू नीड ही डजंट नो इंग्लिश, सो आप उसी के लैंग्वेज में कन्वर्ट करके भेजा देते. ठीक है, द लैंग्वेज इट इज टू सेटअप डिफॉल्ट लैंग्वेज फॉर डिस्प्ले. आपको समझना है आपके ओन लैंग्वेज में आपको डिस्प्ले आता. ठीक है, कीबोर्ड. कीबोर्ड क्या है? It is to set up default language for data input. अब आपको कीबोर्ड देखे, you have a QWERTY keyboard. Similarly, you can have for other language, Hindi, Urdu, Telugu, whatever the language you are familiar with. Fourth one is a control center. So control center is nothing but an interface between the user. अगर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Tally, तो I am the user. And the Tally ERP 9, that is a software. Install at different sites. And enable the user to centrally configure and administer site using belonging to an account. अगर आप admin हैं और एक software आपका software different different computers पे है, तो आप एक ही जगह बैठ के पूरों पे setting कर सकते. ठीक है, that is known as the control center, or you can say in other words the headquarters. Fifth one, support center. Support center क्या है? Support center helps the user to directly post support queries on the functional and technical aspect of the product. सब कौन सा वर्जन है, अगर आपको कोई टेक्निकल डिफिकल्टी है, तो यू कैन जस्ट पुट अप योर क्वेरी एंड यू विल गेट योर आंसर. लाइक है अपने एमएस ऑफिस में F1 दबाओ, F1 स्टैंड फॉर हेल्प. सिमिलरली ये भी सपोर्ट सिस्टम. सिक्स वन इज द हेल्प. ऑनलाइन हेल्प प्रोवाइड इंस्टेंट असिस्टेंस. माने जब का जब इफ द इंटरनेट इज कनेक्टेड टू योर लैपटॉप और योर कंप्यूटर द पीसी, अगर आप जब का जब आप इंटरनेट पे जाओ, यू कैन जस्ट पुट अप द बेसिक क्वेरी यू हैव एंड देन यू विल गेट योर रेलेवेंट टॉपिक ऑफ टैली ईआरपी 9. सो थर्ड वन क्या है? करंट स्टेटस. सो व्हाट इज द करंट स्टेटस? एट द लेफ्ट पार्ट ऑफ द गेटवे, टैली गेटवे जो पहला स्क्रीन ओपन होता, विंडो ओपन होता, एट द लेफ्ट पार्ट ऑफ द गेटवे करंट स्टेटस विल गिव द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन. क्या क्या है? करंट पीरियड माने क्या चल रहा. इट शोज द करंट पीरियड सेलेक्टेड थ्रू F2, दैट इज अ पीरियड बटन. सो प्लीज रिमेंबर F2, अगर करंट पीरियड में गए आप, तो देर इज अ शॉर्टकट फंक्शन टू बटन, दैट इज अ पीरियड बटन. देन करंट डेट आता, करंट डेट इज it shows the current date set through F2, the date button. Active company, so agar aap ek tally software mein different companies ke data hai, so at present aap kaun se company mein, you are reviewing the which company, so that is company known as active company. It shows the status of last selected company. Theek hai, next what is the selected company? It shows the data of the all the companies सेलेक्टेड. आप एक कंपनी सेलेक्ट कर सकते हैं या डिफरेंट कंपनीज भी सेलेक्ट कर सकते. दिस वॉज योर थर्ड वन. नाउ कमिंग टू द फोर्थ, टैली मेनू. व्हाट इज मेनू? इट इज अ लिस्ट ऑफ आइटम्स व्हाट द सर्विस इज बीइंग प्रोवाइडेड. जो भी आपको सर्विस प्रोवाइड हो टैली में, वो पूरे एक साथ आपको आ जाते हैं. सो एट द राइट पार्ट ऑफ द गेटवे स्क्रीन, राइट पार्ट पर द गेटवे ऑफ टैली मेनू अपीयर्स शोइंग द लिस्ट. सो राइट स्क्रीन के राइट हिस्से पर टैली मेनू अपीयर शोइंग अ लिस्ट ऑफ मेनू ऑप्शन. सेलेक्ट ए मेनू आइटम टू इनवोक ए टास्क. सो इनवोक माने टू स्टार्ट ए टास्क. ठीक है, दिस वॉज योर फोर्थ वन. क्लियर है पॉइंट? नाउ द फिफ्थ वन इज अ वर्टिकल बटन बार. व्हाट इज अ वर्टिकल बटन बार? लेट अस सी. वर्टिकल बटन बार क्या है? एट द राइट मोस्ट पार्ट ऑफ द गेटवे, माने एकदम राइट पार्ट पे द बटन बार शोज सेवरल बटन विद फंक्शन की, व्हिच इज आल्सो नोन एज एफ कीज. हॉट की माने आप अपने पसंदीदा ऑप्शन सेलेक्ट करके वो की बना ले सकते, दैट इज नोन एज
hot key to provide quick and direct access to various options and tasks. तो अब जब का जब आपको ओपन करना है, अगर आप एक फाइल ओपन करना है विच इज सेव समवेयर इन द डेटा, तो आप वो फाइल के लिए आप बार बार फ्रीक्वेंटली वो फाइल ओपन कर रहे, तो वो फाइल के लिए आप डायरेक्टली एक हॉट की कर लो. लाइक फॉर एग्जाम्पल सेलेक्ट कंट्रोल प्लस एफ, कंट्रोल प्लस डी, कंट्रोल प्लस ई. अगर वो हॉट की कर लिया दब आप खाली ऑप्शन दबाओ, द द रिपीटेड फाइल द मोस्ट फ्रीक्वेंटली ओपन फाइल विल बी इन ऑन द स्क्रीन. ठीक है ना. द सिक्स वन, व्हाट इज सिक्स वन? टैली कैलकुलेटर और अ कमांड लाइन. व्हाइल वर्किंग विद टैली, जब भी आप टैली में काम कर रहे हैं, प्रेस कंट्रोल प्लस एन टू एक्टिवेट कैलकुलेटर और कमांड लाइन एरिया. तो इनवोक है कैलकुलेटर, माने आप कैलकुलेशन कर रहे हैं, आपको कुछ बेसिक कैलकुलेशन करना है, तो आपको देर इज अ फैसिलिटी ऑफ यूजिंग द कैलकुलेटर. व्हाट इज द शॉर्टकट फॉर यूजिंग द कैलकुलेटर? कंट्रोल प्लस एन टू इनवोक टू स्टार्ट द कैलकुलेटर टू मेक अ अरिथमेटिक कैलकुलेशन एंड ऑल्सो पेस्ट द रिजल्ट इन एनी न्यूमेरिकल इनपुट. जो भी आप एक कंट्रोल प्लस एन एंट्री करिए तो आपको एक कैलकुलेटर ओपन हो जाता है, आपको जो भी कैलकुलेशन है आप उसमें कैलकुलेट कर ले सकते हैं. और फैसिलिटी ये है कि वॉट एवर द रिजल्ट विच इज बींग ऑन द कैलकुलेटर, आप कॉपी पेस्ट करके आपके डेटा में आपके फील्ड में अपडेट कर आप एंट्री करके अपडेट कर सकते. तो इतनी फैसिलिटी आपको टैली इज बींग प्रोवाइडेड. सो लेट अस सी द लास्ट वन, करंट स्टेटस बार. करंट स्टेटस बार क्या है? एट द बॉटम द यूजर गेट द करंट स्टेटस बार. बॉटम माने एकदम स्क्रीन के नीचे. यूजर गेट द करंट स्टेटस बार शोइंग फॉलोइंग डिटेल अबाउट द करंट स्क्रीन बीइंग डिस्प्लेड. माने अब फॉर एग्जांपल अभी मैं देख रहा हूँ तो आपको ये स्क्रीन दिख रहा है, आपको करंट स्क्रीन पाथ. तो क्या क्या दिखाता? करंट स्क्रीन पाथ. तो आप पाथ माने रास्ता, दिस इज द वे. तो इट शो द कंप्लीट वे ऑफ द करंट स्क्रीन. नेक्स्ट यू हैव करंट सॉफ्टवेयर. कौन सा सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं आप? तो टैली ईआरपी 9. इट शोज द वर्जन, टैली ईआरपी 9. रिलीज एंड द सेलेक्टेड लैंग्वेज, वो कब रिलीज हुआ था और लैंग्वेज क्या सेलेक्ट करे उसमें आप? द मोस्ट प्रिफर्ड लैंग्वेज एज पर योर ईज. ठीक है, सो दिस वॉज योर सेवन पॉइंट. ठीक है, एंड द लास्ट इज यू हैव करंट सिस्टम डेट. इट शोज द करंट सिस्टम डेट एंड टाइम एंड करंट सिस्टम टाइम. इट शोज द करंट सिस्टम टाइम. सो दिस वॉज योर वॉट यू कैन से. सो क्या डिस्कस करें अपन? स्क्रीन कॉम्पोनेंट्स ऑफ टैली ईआरपी 9 इन डिटेल. द टाइटल बार और द प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन, हॉरिजॉन्टल बटन, द करंट स्टेटस, टैली मेनू, द वर्टिकल बटन बार, the tally calculator, and seventh one is the current status bar. So what is the shortcut for the calculator? Control plus N. Okay, so let us, by this we complete the screen components of the tally ERP 9.